हेड मैडम से अनुमति ले करके इन्होंने कहा जब आपका तबीयत जब खराब है तो उस समय क्लास भी सस्पेंड था, मध्याह्न भोजन चल रहा था और बगल में मंदिर पर रवायत तो है जो आया है, मतलब मालूम हुआ है ऐसे ही। बीआरसी से आज कल हमें आएगा, जवाब देंगे। बिहार के सरकारी स्कूलों की दुर्दशा तो आपको पहले ही पता है, लेकिन एक और वीडियो देखिए जिसमें सरकारी स्कूल के क्लासरूम में एक टीचर आराम फरमाते हुए नजर आ रहे हैं। जब पकड़े गए तो शिक्षक ने कहा तबीयत खराब थी इसलिए सो रहा था। बिहार के वैशाली जिले का एक स्कूल का वीडियो सामने आया है जिसमें एक टीचर स्कूल के डेस्क पर सोता हुआ नजर आ रहा है। वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हुआ। वीडियो 25 जुलाई की बताई जा रही है। यहाँ टीचर आराम से क्लासरूम के डेस्क पर सो रहे थे। जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा मेरी तबीयत खराब थी इसलिए सो गया। वीडियो वायरल होने के बाद प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी मंजू कुमारी ने शिक्षक से स्पष्टीकरण मांगा है। बता दें कि वायरल हो रहा ये वीडियो वैशाली जिले से सामने आया है। यहाँ भीखनपुरा मध्य विद्यालय में एक शिक्षक क्लासरूम में सोते हुए नजर आए। उसके बाद बिहार के शिक्षा व्यवस्था पर एक बार फिर से सवाल उठने लगे। यहाँ तक कि इस टीचर ने शर्ट भी नहीं पहना था, बिना शर्ट पहने ही क्लासरूम के डेस्क पर सो रहे थे। वहीं स्कूल के कैंपस में गंदगी भी नजर आई। बताया जा रहा है कि शिक्षक का नाम मिथिलेश कुमार है। उन्होंने बताया कि मेरी तबीयत खराब थी इसीलिए सो गया। का वीडियो है स्कूल में सोने का, क्या है इसका पूरा मामला? मेरा तबीयत खराब हो गया था, वोमिटिंग हो गया था। मैं हेड मैडम से अनुमति ले करके इन्होंने कहा जब आपका तबीयत जब खराब है तो उस समय क्लास भी सस्पेंड था, मध्याह्न भोजन चल रहा था और बगल में मंदिर पर प्रोग्राम हो रहा था इसलिए क्लास सस्पेंड था। तो मैडम के कहने पर हम जा करके रेस्ट ले रहे थे, वोमिटिंग हो गया था, तबीयत खराब था। क्लास टीचर हुआ जी। ये तो कोई बात नहीं है। कहे कि जब मन घूम रहा है और टिफिन का टाइम था, लड़का सब खा रहा था, हम खिला रहे थे, तो कहे कि जब मन घूम रहा है तो आप जाइए ऑफिस में। तो ये अपन कहाँ गए, ऊपर में जाकर आराम करने लगे कि नीचे आराम करने लगे। सोने का वीडियो मैडम वायरल हो रहा है। सोने का वीडियो वायरल हुआ है तो हम तो नहीं देखे हैं सोए हुए इनको, लेकिन सोए हुए हैं, सोए हुए हैं तो आराम करने लगे होंगे। जांच का क्या है इसमें, अभी तक क्या कुछ हुआ कार्रवाई? रवायत तो है जो आया है, मतलब मालूम हुआ है ऐसे ही। बीआरसी से आज कल हमें आएगा, जवाब देंगे।